इस बाज़ार से पोर्क मीट लेके आ गया। सबसे पहले इसको अच्छी तरह से पानी से साफ कर दें यहाँ पे। देखिए गाइस कितना सुंदर है, कितना साफ साफ दिख रहा है। साफ हो गया इसको। चलिए गाइस कटिंग बटिंग स्टार्ट करते हैं। ये है गार्लिक, ऑनियन और ये किंग चिल्ली। आज किंग चिल्ली से पोर्क को फ्राई करेगा, यहाँ पे करेगा, मिक्सिंग करेगा। ये गाइस गार्लिक और किंग चिल्ली का मिक्सिंग मिक्स हो गया है। तो गाइस ये प्याज काट के रेडी हो गया। मसाला वगैरह थोड़ा सा देगा और यहाँ पे नमक, यहाँ पे गार्लिक और किंग चिल्ली का मिक्सिंग किया हुआ, यहाँ पोर्क मीट। तो गाइस कुकिंग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले देगा, पोर्क मीट में ज़्यादा तेल निकलता है इसलिए ज़्यादा यहाँ पे तेल नहीं देगा। सबसे पहले इसको पोर्क मीट से गरम करके तेल निकालेगा, उसके बाद कुकिंग करेगा गाइस। कुकर जो गरम हो गया, अभी पोर्क को डालेगा तो तेल निकालना है अभी। धीरे धीरे तेल निकल रहा है गाइस, थोड़ा सा रखिएगा इसको। गाइस अभी ये तेल निकल गया, थोड़ा सा निकाल लिया है। अभी इसको पहले इसको निकालेगा जो पोर्क का मीट है। ये देख सकते हैं गाइस कितना तेल निकल गया है। गाइस अभी डालेगा ऑनियन, थोड़ा पकने देगा। ऑनियन के साथ थोड़ा सा नमक ऐड करना है। अच्छी तरह नमक को पकने देना है। उसके बाद गैस पोर्क को डालेगा। अभी पोर्क डाल दिया। गैस इसके बाद गैस जो गार्लिक और किंग चिल्ली का मिक्सिंग था उसको डाल देगा यहाँ पे। पहले प्याज ऑनियन के साथ डालता तो ये जल जाता, इसलिए नहीं डाला। अभी डालने का मज़ा आएगा। तो इसे अच्छी तरह मिक्स करना है। अभी गैस थोड़ा सा होने वाला है। अभी इसको टमाटर जो है इसको लगाएगा, इसके बाद थोड़ा सा रखेगा, हो जाएगा। थोड़ा सा पानी डालेगा। हेलो एंड वेलकम बैक अगेन माय अनदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ इस पर भी आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे। आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट के वजह आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट के उम्मीद में फिर से एक वीडियो बनाया मैं आज मैं खाऊंगा पोर्क फ्राइड विद एक्स्ट्रा ग्रेवी एंड ऑनियन एंड किंग चिल्ली, 2 किंग चिल्लीज। तो गाइस शुरू करते हैं।